तो दोस्तों ये हो गया हीरो सुपर स्प्लेंडर। इसका टाइमिंग चेंज करेंगे, टाइमिंग चेंज खराब हो गया, ठीक है ना। तो दोस्तों हम लोग कुछ दिन पहले गए थे घूमने के लिए। एक होगा साउथ सिक्किम, एक होगा नॉर्थ सिक्किम। तो हम लोग साउथ सिक्किम नहीं गए, नॉर्थ सिक्किम गए। तो दोस्तों वीडियो फुल देखिए। दोस्तों देखिए इधर से ये मैग्नेट कवर का गैस्केट काट गया, मतलब पैकिंग, ठीक है ना। ये अभी देखिए ऐसे फंसाएंगे 7 नंबर बुटेंडर, यहाँ पे कोई चीज़ फंसेंगे और खोल लेते हैं मैग्नेट, टाइमिंग चेन निकालते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इस चैनल में बाइक का रिलेटेड मिल जाएगा, हर एक वीडियो मिल जाएगा, ताकि रिपेयर छोटा हो ताकि बड़ा हो, कौन सा पार्ट्स का दाम कितना कितना हम मजदूरी लेते हैं, हर चीज़ बताएंगे। मतलब कहीं पर 10-20 रुपये कम बेस हो सकते हैं, हम मानते हैं। जैसे हम लोग का एरिया में जैसा अभी चल रहा है बजाज शोरूम में, कल भी एक गाड़ी का सोकल लगे 220 का, तो MRP से 70-80 रुपये ज़्यादा लिया, बोलता है दाम बढ़ गया। तो ऐसा सिस्टम चलता है, कहीं पे हो सकता है नहीं लेता है, तो हम लोग कह रहे में लेता है, तो कम बेस हो सकता है, मतलब ज़्यादा नहीं होगा, 50-100 रुपये का आसपास होगा, ठीक है ना। तो दोस्तों फटाफट से इसको खोलते हैं। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिएगा, इस चैनल में बाइक का रिलेटेड वीडियो हमेशा आते रहता है। तो दोस्तों फटाफट से इसको करते हैं ओपन। तो दोस्तों कुछ दिन पहले हम लोग गए थे नॉर्थ सिक्किम घूमने के लिए बाइक लेके, ठीक है ना। 4-5 बहुत इंजॉय हुआ और बहुत सारा वीडियो हम डाले और भी है, तो वीडियो मिस नहीं कीजिएगा दोस्त।